तो हाय गाइस, आज मैं आपको दो कमाल के मॉडिफाइड ट्रैक्टर्स दिखाऊंगा। तो गाइस आप कमेंट करके बताना आपको दोनों ट्रैक्टर्स कैसे लगे। तो गाइस दोनों ही पूरे मॉडिफाइड हैं। तो गाइस अब मैं आपको दिखाता हूँ नंबर 1। चापलूसी सानू इरिटेट करदी नी, थुक के नी चटदा। ओ जहांगीर दी हवेली जट्टा दिल जट्टिए नी लहड़ लाउड जटदा। जहांगीर दी हवेली जट्टा दिल जट्टिए। नंबर 2 को देखने से पहले लाइक एंड सब्सक्राइब। जट गैंग नी बनाउंदे गैंगा रन करदे, अपने रखिया चढ़दे तो चढ़दे नी जिथे चलदे रकाने।